नमस्कार दोस्तों, परीक्षा किंगडम यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अब बात करते हैं नॉन टाइपिंग पोस्ट के लिए सेफ स्कोर क्या रह सकता है। सभी आरआरबी का बारी बारी से देखेंगे, एक ही वीडियो में सारे आरआरबी का नॉन टाइपिंग पोस्ट का कट ऑफ का एनालिसिस करेंगे। नॉन टाइपिंग पोस्ट आपकी हैं लेवल 3 और लेवल 5 में। तो दोस्तों जो साथी पहली बार देख रहे हैं चैनल को, चैनल से जुड़ जाइए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए। तो बढ़ते हैं अपने आज के वीडियो की तरफ। देखो हाई कट ऑफ जोन में क्या कट ऑफ रह सकते हैं नॉन टाइपिंग पोस्ट के लिए। देखो दोस्तों, अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं तो आप रेस्ट में हो, अदरवाइज आप दूसरे एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हो। ठीक है, तो देखो हाई कट ऑफ जोन के जो आरआरबी हैं, आरआरबी इलाहाबाद, आरआरबी अजमेर, आरआरबी पटना, आरआरबी चंडीगढ़ और आरआरबी रांची, आरआरबी कोलकाता और आरआरबी मालदा, ये सारे जो आरआरबी हैं ये हाई कट ऑफ जोन के हैं। तो दोस्तों अब हम लोग कट ऑफ देखते हैं। अनरिजर्व का अगर 84 से 85 के बीच में मार्क्स बन रहे हैं तो आप सेफ जोन में हो, आपका रिजल्ट बनेगा। ठीक है, ओबीसी में आपका 82 से 84 के बीच में आपके मार्क्स बन रहे हैं तो आप नॉन टाइपिंग पोस्ट के लिए एलिजिबल हो, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया जाएगा। ईडब्ल्यूएस में आपका 80 से 82 नंबर सेफ स्कोर है। एससी कैटेगरी के लिए 78 से 80 नंबर सेफ स्कोर माना जाएगा। एसटी में आपका 75 से 78 मार्क होने चाहिए तो आप सेफ जोन में हो। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 68 से 73 मार्क्स सेफ स्कोर है और एक्स सर्विसमैन के लिए आपका 65 से 68 सेफ स्कोर माना जाएगा। ठीक है, ये आपके थे हाई कट ऑफ जोन के लेवल 3 और लेवल 5 की नॉन टाइपिंग पोस्ट के लिए कट ऑफ। अब देखते हैं मीडियम कट ऑफ जोन के आरआरबी लेवल 5 और लेवल 3 की पोस्ट के लिए कट ऑफ। ठीक है, मॉडरेट में आपका आता है आरआरबी भोपाल, बंगलोर, सिकंदराबाद, गोरखपुर, मुंबई और आपका मुजफ्फरपुर। ठीक है, ये सारे मॉडरेट आरआरबी हैं। इनका कट ऑफ क्या रह सकता है नॉन टाइपिंग पोस्ट के लिए। तो अगर आपके अनरिजर्व कैटेगरी में हो और आपके 80 से 82 मार्क्स बन रहे हैं तो ये काफ़ी अच्छा स्कोर है, सफिशिएंट स्कोर है सेलेक्ट होने के लिए। ओबीसी में आपके 78 से 80 नंबर सेफ स्कोर माना जाएगा। ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए आपका 75 से 78 नंबर काफ़ी ठीक ठाक स्कोर है। एससी में 73 से 76 नंबर तक है तो आप इस पोस्ट के लिए सिलेक्ट हो सकते हैं। एसटी कैंडिडेट के लिए आपका 71 से 73 नंबर और पीडब्ल्यूडी के लिए 65 से 68 नंबर सेफ स्कोर माना जाएगा। एक्स सर्विसमैन के लिए आपका 62 से 65 नंबर काफ़ी ठीक ठाक स्कोर है नॉन टाइपिंग पोस्ट के लिए। ठीक है, अब देखते हैं लो लेवल के जो हमारे आरआरबी हैं लो कट ऑफ जोन के, उनका कट ऑफ लेवल 3 और लेवल 5 में क्या रह सकता है। तो इसमें आरआरबी आते हैं आरआरबी अहमदाबाद, आरआरबी जम्मू, आरआरबी चेन्नई, आरआरबी भुवनेश्वर, आरआरबी बिलासपुर और आरआरबी त्रिवेंद्रम। ठीक है, इसके बाद आएगा आरआरबी गुवाहाटी। तो गुवाहाटी का भी एग्ज़ाम नहीं हुआ तो इसका बाद में देखेंगे। तो ये सारे जो आरआरबी हैं इनका कट ऑफ देख सकते हैं। जैसे अनरिजर्व में अगर आपके 78 से 80 नंबर बन रहे हैं तो आप सेफ जोन में हो, आपका फाइनल सिलेक्शन हो सकता है। ओबीसी में 75 से 78 नंबर सेफ स्कोर है। ईडब्ल्यूएस के लिए 75 से 74 नंबर, एससी कैंडिडेट के लिए 70 से 72 नंबर काफ़ी अच्छा स्कोर माना जाएगा। एसटी के लिए आपका 68 से 70 नंबर, पीडब्ल्यूडी के लिए 63 से 65 नंबर सेफ स्कोर है और एक्स सर्विसमैन के लिए आपका 58 से 62 स्कोर अच्छा खासा स्कोर माना जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अपने अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। जय हिंद।